हेलो, आज ये मेरा पहला वीडियो है। मेरी पहली यूट्यूब चैनल है और इसमें मैं आपको एक्यूप्रेशर से रिलेटेड हर एक पेन के लिए चीज़ें बताऊंगा। जैसे कि अगर आपको कोई भी पेन हो, मैं आपको हर एक पेन चीज़ बताऊंगा। जैसे आज मैं आपको बताऊंगा कफ एंड कोल्ड का, जिसमें अगर आपको कोई भी दिक्कत होगी, जैसे कि आप बारिश में भीग जाते हो या अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप उसको दबाने से आपको कफ एंड कोल्ड बहुत रिलीफ लगेगी। जैसे लोग बारिश में लोग नहा वहा के जैसे लोग बारिश में भीग जाते हैं, नहा लेते हैं, तो उसमें आपको प्रॉब्लम होती है। तो वैसे ही आपको मैं आज बताऊंगा। तो बिना वेस्ट टाइम अब मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन देता हूँ। मेरा नाम उद्देश श्रीवास्तव है, मैं स्टूडेंट हूँ। तो बिना वेस्ट के टाइम मैं आपको पॉइंट बताने जा रहा हूँ। ये अंगूठे के बगल वाली जो उंगली है, ये वाली इसमें यहाँ ये जो पहली हड्डी होती है यहाँ पे, ये मोटी है, पीछे जो हड्डी होती है उसको आप ये कम से कम 3 बार 5-5 मिनट करके सुबह दोपहर शाम 3 बार दबाइए, जिससे आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। और अगर कोई भी देखिए ज़्यादा प्रेस करेंगे ज़्यादा दर्द होगा, जितनी आपकी कैपेबिलिटी तो उतना आप प्रेस करें, उसी हिसाब से आपको रिलीफ भी मिलेगा, सब कुछ होगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को भी बताइएगा कि अगर किसी को प्रॉब्लम है तो मेरे वीडियो को देखे, और अगर किसी को कोई प्रॉब्लम तो मेरे वीडियो को कमेंट कीजिएगा, तो मैं आपको आगे उसका सलूशन दूंगा। तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए। कोई भी दिक्कत होगी मैं हूँ आप लोगों के लिए। तो थैंक यू सो मच, गुड बाय एंड गुड नाइट।